डालूँगी, सिर्फ एक, ज़्यादा नहीं, 1 टेबल स्पून। और उसके बाद इसी तरह 1 टेबल स्पून मैं लूँगी चिली सॉस। हो गई है और ये बिल्कुल स्पाइसी नहीं है और ये बिल्कुल मसालों से भरी हुई नहीं है, बल्कि ये वेजिटेबल और चिकन से और बहुत ही अच्छी से तैयार हो रही है। अब मैं आपको बताऊंगी कि मैंने फिर किस तरह और किस में करूँगी। हमारी हो चुकी है तैयार और अब हमें जो चीज़ें चाहिए थी वो ये है, ब्रेड के मैंने लिए 6 स्लाइस और उनकी जो साइड हैं उनके एजेस सारे जो हैं वो काट दिए। तो इस तरह आपने ब्रेड को सारे साइडों से अच्छी तरह काट लिया। उसके बाद ये तो हमारी थी फिलिंग जो हमने बना के रखी। मैंने लिए 3 एग्स, उनको मैं फेंट लूँगी अच्छी तरह। उसके बाद मैंने 3 स्पून लिया मैदा और उसके बाद मैंने लिया ब्रेड क्रम्स। ये भी होममेड है, ये भी मैं आपको बनाने के लिए सिखाऊंगी। अब हम इसकी बनाएंगे फिलिंग्स, इसको फिल करेंगे। ब्रेड के ऊपर मैंने 1 टेबल स्पून जो है वो फिलिंग रखी है और इसको मैं इस तरह स्पून के साथ ही इस तरह से करूँगी। इस तरह आपको इसको अच्छी तरह से कर लेना है। इसके आप ऊपर हम रखेंगे और ब्रेड इस तरह से। अब मैं सबसे पहले इसको डालूंगी, इसको मैं अंडे में डिप करूंगी। अच्छा जी, अब सबसे पहले मैं इसको करूंगी एग में, अंडे में डिप। इस तरह से आपने अच्छे तरीके से कर लेना है चारों तरफ से, ताकि ये ज़्यादा अच्छे से बंद भी हो सके। लेकिन हर काम को आपने बड़ी ही जल्दी से करना है। अब आपने इस पर ये लगा दिया मैदा इस तरह से। अब हम एक बार फिर इसको इसमें डिप करेंगे अच्छी तरह से, साइडों से भी। अब मैं इस पर